हे फ्रेंड्स, मेरा नाम राहुल है और आप सबका स्वागत है एआई टेक सॉल्यूशंस में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिव्यू करने वाले हैं एक गेमिंग कीबोर्ड जो आता है लॉगिटेक की तरफ से। यस, एक बेहतरीन कीबोर्ड है और गेमिंग के लिए एकदम औसम। तो चलो रिव्यू करते हैं लॉगिटेक का G5112 गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड। ये अपना कीबोर्ड है, भारी है थोड़ा सा, बिल्ड क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी रहने वाली है। आप इसको वीडियो को ज़रूर देखिए, अंत तक देखिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अपने को 1K क्रॉस करना है चाहिए। तो चलो हमने इसको उसका सील ब्रेक कर दिया है। पैकेजिंग आप देख सकते हो, बॉक्स के अंदर बॉक्स। क्या मिलता है अपने को, ये लॉगिटेक का स्टिकर्स, ब्रांडिंग, मैनुअल, मल्टी लैंग्वेज। ओके, इसको बाजू में रखते हैं। अपने पास है अपना कीबोर्ड, ओहो ब्रेडेड वायर से। फिल्टर की क्वालिटी की तो देखो, ये हमने निकाल लिया अपना कीबोर्ड। केबल क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। जो मेटल दिया है वो एल्यूमिनियम है, एयरक्राफ्ट ग्रेड का मेटल है ये। जो साउंड है वो भी प्रॉपरली मैकेनिकल कीबोर्ड की तरह ही है, क्योंकि ये मैकेनिकल कीबोर्ड ही है। क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी एकदम बाप है। इसकी एक बात और अच्छी क्या लगी, इसमें बेस में जो आप देख पाओगे 6 रबर स्टैंड्स। तो इससे आप क्या, इसका एक फ़ायदा क्या है, अगर आप ऐसे मतलब हेवी गेमिंग करते हो और आपका हाथ मूव वगैरह हो रहा है तो ऐसे मतलब मूव नहीं करेगा, एक जगह पे ही एकदम प्रॉपरली स्टेबल रहेगा। अगर दूसरी जगह देखें तो इधर आपको USB 2.0 का एक पोर्ट दिया है। आप इसे डायरेक्टली फ़ोन, वो USB वगैरह डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो। आपको डायरेक्टली बैक कैबिनेट के बैक साइड जाने की ज़रूरत नहीं है। इसके स्टैंड से इंक्लानेशन भी इसका प्रॉपर है, मस्त लग रहा है। एक अच्छी चीज़ और इसमें क्या है, इसमें केबल मैनेजमेंट के लिए ना एक गैप दिया है। अगर आप इसका केबल है ना, इसको ऐसे राउट करके ना इसको हाइड भी कर सकते हो। मतलब ये दूसरे ब्रांड्स ने भी ऐसा सोचना चाहिए, क्योंकि ये केबल मैनेजमेंट में अच्छे हेल्प करता है। और ये मतलब इधर से मतलब फील एंड अपीयरेंस भी एकदम प्रॉपर आ जाता है। तो चलो इसको कनेक्ट करते हैं। इसका एक सॉफ्टवेयर आता है लॉगिटेक G Hub, तो उससे हम इसकी लाइटिंग कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। तो चलो इसको कनेक्ट करके देख लेते हैं। देखो क्या इफेक्ट है, एकदम तो मस्त लग रहा है। लाइटिंग इफेक्ट्स आप देख सकोगे, एकदम प्रॉपर लाइटिंग इफेक्ट्स है। 2 लाइटिंग इंडिकेटर है इधर, एक कैप्स लॉक एंड नम लॉक के। तो चलो इसका सॉफ्टवेयर से इसके कलर चेंज करते हैं। तो इसके आप लाइटिंग देख सकोगे। मैं इफेक्ट में जाता हूँ, इसको कॉन्सेंट्रेट करता हूँ। साइकिल्स, रिवर्स साइकिल, प्रीसेट में भी इधर मैं कलर भी चेंज कर सकता हूँ। रेड कलर भी मैंने सिलेक्ट कर लिया है। चलो इस पर ब्लू पे चले जाते हैं। ये फ्री स्टाइल है। एनिमेशंस रेड एंड वाइट ब्लू।
ये 3 कलर्स इसमें आ जाएंगे। आप इसमें स्पीड भी इसकी कम ज़्यादा कर सकते हो कि कलर्स के बीच में ये कितना होगा, टाइम इंटरवल कितना होगा। इसको मैं ऑप्शन में कर देता हूँ, उसका टाइम बढ़ा लेते हैं। कलर इफेक्ट बेहतरीन है इसके। गेम मोड भी आप इस सॉफ्टवेयर से पे कर सकते हो। और ये बेहतरीन बात है कि आप इसका की असाइनमेंट देख सकते हो कि आप इसके हर एक की को, फंक्शन की को आप चेंज भी कर सकते हो, एक्शन को असाइन कर सकते हो। और गेम मोड में कुछ चीज़ आप डिसेबल भी कर सकते हो जो अपने से गलती से दब जाते हैं, ऐसा सीन। कीज की फिनिशिंग आप देख सकोगे, प्रॉपर एकदम इनलाइन फिनिशिंग है। और जो मल्टीमीडिया बटन्स है उसका इंडिकेशन भी देखो, प्रॉपर इधर टॉप पे नहीं दिया है, साइड में दिया है, फ्रंट साइड में, तो इससे प्रॉपरली विजिबल भी है। और ये मैकेनिकल कीबोर्ड की, इस मैकेनिकल कीबोर्ड की एक बेहतरीन बात ऐसे है कि आप नॉर्मल कीबोर्ड आप देखोगे उसका प्रिसीजन टाइमिंग रहता है ऑन क्लिक पे तो 2 मिली सेकेंड्स रहता है, लेकिन इसका 1.5 मिली सेकेंड है। मतलब आप कितने टाइम तक इसको दबा के रखे वगैरह ऐसा। तो इससे सीन क्या होगा, अगर आप कोई ऐसे मतलब गेम खेल रहे हैं जिधर इंस्टेंट एक्शन इंपॉर्टेंट है लाइक पबजी वगैरह COD, तो दैट टाइम ये बहुत ही हेल्प करेगा आपको। आपका एनिमी के एक्शन होने से पहले ही आपकी एक्शन हो जाएगी। तो एक रिकॉल फैक्टर भी इसका देख लेते हैं। मेरे को इसका रिकॉल फैक्टर बहुत ही अच्छा लगा। हम जाएंगे इधर और रिफल सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे रिफल सेलेक्ट करते ये देखो, मतलब उसकी से जो वेव इफेक्ट शुरू हो जाता है, बहुत ही क्लासी इफेक्ट है ये। इस कीबोर्ड का कलर इंटेंसिटी भी आप भी प्रॉपरली मतलब एडजस्ट भी कर सकते हो। ये फंक्शन दबा के आपको F7 प्रेस करना है, जो कलर इंटेंसिटी ऑटोमेटिकली चेंज होती जाएगी। आप इसको चाहिए वैसे कलर कॉम्बिनेशन में मॉडिफाई कर सकते हो। 16.5 मिलियन कलर से ऑफर्स करता है चेंजिंग के लिए। तो ये एप्लीकेशन यूज़ करके आप कौन सा भी इसको स्टाइल अप्लाई कर सकते हो। आप आपके कस्टम स्टाइल भी इधर ऐड कर सकते हो। तो कीबोर्ड तो मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। आपको कैसा लग रहा है आप ज़रूर कमेंट करें और मेरे को बताओ। तो ये था हमारा रिव्यू लॉजिटेक 5112 गेमिंग कीबोर्ड के लिए। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा और ये आपको कीबोर्ड कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट में बताइए। वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक ज़रूर करें। आपको मतलब आपके ऊपर है, डिसलाइक हम हमेशा अनबायस रहते। आपको अच्छा नहीं लगता तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो, लेकिन मैं लाइक के लिए ऐसे मतलब अप्रिशिएट भी करूँगा आपको। और सेकंड थिंग, अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस हम हर वीक डालते हैं। तो आप अगर चैनल सब्सक्राइब करोगे तो और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए, तो जैसे मैं वीडियो डालूँगा आपको ज़रूर नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो चलो तब तक मिलते हैं, बाय।